और यहाँ के पशु पक्षियों की सेवा, वृंदावन के किसी भी गौ, कुत्ता, कोई भी यहाँ जो आप बंदर, ये सब महाभागवत है। ये बंदर बंदर नहीं है, ये सब अंदर के बंदर है। महल के हैं लाडली जी के, कोई बाहर के नहीं है। क्योंकि जिस रज में लौटने के लिए ब्रह्मा जी, उद्धव जी, शंकर जी चाहते हैं, उसी रज का सेवन करते रहते हैं। इसलिए उन पर घृणा बुद्धि न करे, परम पावन है। यहाँ के कुत्ते, बंदर, गाय, पशु, पक्षी, यहाँ कोई श्रेष्ठ और लघु नहीं है। सच्ची मानना।